आपने पढ़ा होगा राजस्थान और मध्य प्रदेश में कुछ बच्चों की एक कफ सिरप लेने की वजह से मौत हो गई। बताया जाता है कि इन बच्चों को बुखार, सर्दी, खांसी की तकलीफ़ थी, जिसकी वजह से उनको ये कफ सिरप दिया गया और बाद में उनकी मौत हो गई। जब बाद में एनालिसिस हुआ तो पता चला कि ये जो कफ सिरप था वो एडल्टरेटेड था, यानी कि उसमें कुछ मिलावट थी। बताया जाता है कि इथिलीन ग्लाइकॉल और डाइथिलीन ग्लाइकॉल जैसे जो घटक है वो वहाँ पर मौजूद थे, जो ह्यूमन बींग्स के लिए डेंजरस हो सकते हैं और आमतौर पर वो व्हीकल्स के ब्रेक फ्लूइड्स और कूलेंट्स में यूज़ किए जाते हैं, लेकिन इस कफ सिरप में वो मौजूद थे। लेकिन सवाल ये है कि इतना डेडली और पॉइजनस कफ सिरप मार्केट में आया ही कैसे? क्योंकि कोई भी ड्रग जब मार्केट में आता है तो उससे पहले उसको एक बड़ी जांच पड़ताल की प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है, टेस्टिंग की प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है। और इसके लिए इंडिया में सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के अंडर आता है, उनकी तरफ से पूरा कंट्रोल इन ड्रग्स पे रहता है। ये जो CDSCO है वो न्यू ड्रग्स को अप्रूव करते हैं, ड्रग्स का स्टैंडर्ड सेट करते हैं और स्पेशलाइज्ड ड्रग्स को लाइसेंस देते हैं एंड जो स्टेट गवर्नमेंट्स होते हैं उनको पूरा कोऑर्डिनेट करते हैं ताकि ये ड्रग्स एंड जो कॉस्मेटिक्स है वो पूरे थ्रू आउट द कंट्री यूनिफॉर्मली इन्फोर्स हो। इतना सब वहाँ पे मौजूद है, सब टेस्टिंग की प्रक्रिया, उसके बावजूद भी इस तरह का पॉइजनस कफ सिरप मार्केट में आ रहा है, बेचा जा रहा है और डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब कर रहे हैं। ये बहुत गंभीर परिस्थिति है। इसकी पूरी जांच पड़ताल होनी चाहिए, इंक्वायरी होनी चाहिए और जो दोषी हैं उनको सज़ा होनी चाहिए। और जो फार्मास्यूटिकल कंपनी है जिन्होंने इस तरह का अडल्टरेटेड कफ सिरप बनाया है, उसका लाइसेंस हमेशा के लिए कैंसिल होना चाहिए ताकि दोबारा वो इस तरह का अडल्टरेटेड ड्रग्स न बनाए और लोगों की जान के साथ न खेले। वी जस्ट होप फॉर द बेटर।